कितने टाइम से लग रही है आपको? ये भी 2-3 साल 2-3 साल से कमर में दोनों पैरों में जाता है, चलता हुआ दर्द, या एक ही पैर में जाता है? एक कभी कभी हो जाता है, अचानक हो जाता है। ज्यादा बैठने से, खड़े रहने से। हाँ। ठीक है, ढीला करेंगे शरीर को बिल्कुल, सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बिल्कुल ढीला छोड़ेंगे। सांस लेंगे, छोड़ेंगे,